मेरे भाई देखना कहाँ है वीडियो तू? लास्ट तक, वीडियो बड़ी फनी होने कौन वाली है है। बे? नीचे देख। तो भाई यार भाई को ढूंढने तुम लेके लोग आए। इतने छोटे क्यों हो? बॉर्नवीटा नहीं पीते क्या? अबे साले वो सब छोड़, यहाँ क्यों आया दोनों है? के लाके मैं में अपने आगे भाई रखता को है। ढूंढने आया हूँ, उसे ढूंढने में मेरी मदद कर दो। मदद तो कर देंगे, लेकिन उससे पहले तुम हमारी मदद करो। ठीक है। हमारे टापू पे तुम्हारे जितना बड़ा एक दानव भाई रहता है पहले जो इनकी हमें हेल्प परेशान करना करता है, पड़ेगा। उसे मार दो। वो देखो दानव बैठा है। ये देखो भाई दानव को मार दिया। दानव मर गया। अब तुम लोग मेरी मदद करो। कोई तस्वीर है? लगता है इसके भाई को मरवा ये दिया। है मेरा भाई। ये तो उस दानव की तस्वीर है जिसे तुमने मार दिया। खुद के भाई को मार दिया यार। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना। साले मेरे भाई को